हेलो गाइस, कैसे हो? तो भाई देखो, हम लेकर आए एक, भाई बताओ। आपके लिए लाए एक प्रोडक्ट। भाई जिसको भी टीके से छुटकारा पाना है तो भाई ये है आपका मेकुलम का दूध उतार प्रोडक्ट है। और भाई बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है, मतलब कोई साइड इफेक्ट नहीं है भाई इसमें। जिसकी भैंस या गाय टाइम से दूध नहीं दे रही हो, बच्चा उसका मर गया हो, तो भाई 1 घंटे पहले, एक सुबह घंटे शाम। पहले आप सुबह शाम 100 ml दे सकते हैं भाई। और भाई कोई ना इसके साइड इफेक्ट हैं। और जिस भाई को भी ये चाहिए तो भाई आप अपने नज़दीकी शॉप या मेडिकल से आप ले सकते हैं और ऑनलाइन संपर्क कर सकते हैं भाई।